मास्क ले लो, मास्क ले लो, मास्क ले लो, मास्क ले लो। फ्री का प्रमोशन है जी, मास्क ले सकते हो आप यहाँ से। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल एस के ब्लॉग्स। ये कपड़ा बॉक्स। तो हम कैसा है? बढ़िया बढ़िया जी। आज है दूसरा, एक ही दिन में हम लोग दूसरा शूट कर रहे वीडियो, और बारिश काफ़ी जोर होते हुए काफ़ी भीग चुका हूँ मैं। एंड मैं बता नहीं सकता, बाइक में भी हम लोग का प्लस है। मुझे ये चीज़ का डर लग रहा था मेरा ऐसे कि हम ख़राब ना हो जाए। क्या बोलता है, तुमको क्या हुआ? देखते हैं, देखो तो बाहर ना कितना बारिश है। बारिश देख सकते हो आप, हालत बहुत ख़राब है। ये पानी देखो, ये पूरा कैसा गिर रहा है पानी, बहुत बारिश है। एंड हम लोग जा रहे हैं आज फूडीज जा रहे हैं। हम सोच रहे हैं कि आज टाकोस का वीडियोस बनाए एंड वहाँ पे हम लोग वो करेंगे, व्हाट डू वी कॉल, चैलेंजेस करेंगे। पहले जैसे आपने देखा 2000 में हार चुका हूँ, इस बार वसूल करना है। देख रहे हो स्ट्रगल, इन बारिशों में भी हम वीडियोस बनाते हैं। पहुँच चुके हैं हम फूडीज जी हाँ, फूडीज। और मैं आपको थोड़ा बाद में दिखाऊंगा, काफ़ी पानी आ चुका है, मेरा फ़ोन खराब ना हो जाए। तो जी हम पहुँच चुके, ऑर्डर देंगे तो उसके बाद, और ये सुबह का टाइमिंग है। सो अभी देखते हैं, यहाँ पे हम पहुँच चुके, ऑर्डर करेंगे, भैया से बात करेंगे, पूछते हैं क्या है। 4 टाको सब कर दो। आपको क्या लगता है, मैं जीतूंगा या ये जीतेगा? ये पतला सा इंसान, सुपड़ा सा। देखे बता रहा हूँ। सो जी भैया, हाय, हाउ आर यू? व्हाट्स योर नेम बाय द वे? हाँ, ओके, फरहान। ओके, एंड ये आपका रेस्टोरेंट है कहाँ पे? लाइक ओके, पुलिस लाइन इकराम है, ऑपोजिट टू क्या बताऊँ मैं, HDFC बैंक, या ऑपोजिट टू HDFC बैंक, सेकंड फ्लोर, या सेकंड फ्लोर। परमानेंट कस्टमर है जी हम पे। तो पहुँच चुके, चलिए देखते हैं, ट्राई करते हैं, क्या बोलते हैं। और एक चीज़ है, लाइक हलाल ही है, आप आ सकते हो। हम लोगों को बहुत आराम होता है, चिकन हम लोगों को थोड़ा मुश्किल होता है इधर उधर खाना है। लाइक हलाल है तो लाइक ठोक के खाते हैं। तो जी स्टार्ट करने से पहले हम बताएंगे आपको क्या क्या चीज़ है इसके अंदर। इसके अंदर है आपका ऑनियन है, कैबेज है, चिकन है, और चीज़ है अंदर। एंड प्लस चीज़ जो होती है ना, ये आपको साइड में काफ़ी चीज़ रहता है। एंड ये पूरा मैदा है, कैरेट एंड ऑनियंस काफ़ी है, एंड इसमें कैबेज भी काफ़ी है, इसमें दिख रहा है। एंड इसके अंदर आप देख सकते हो काफ़ी चीज़ है, काफ़ी स्टफिंग है। ये जो स्टफिंग है ना, बहुत टेस्टी है, वाकई में बहुत टेस्टी है। ये देख रहे हो पूरा चिकन भर के। एंड चीज़ साइड में जो चीज़ है ना, वो जब मुंह में आती है इतना टेस्टी लगता है ना, क्या बताऊँ मैं। बहुत टेस्टी है, सच में टेस्टी है। मैं दिल से बोल रहा हूँ, खराब होता तो मैं कोई भी देखे लाल मिर्च है इसमें, ये पूरा मसाला है इसमें, काफ़ी मसाला। और इसको ना जो ज़्यादा स्पाइसी खाना चाहते हैं वो ये चटनी और वो उसमें बहुत मज़ा आता है। मैंने क्या पता, मैं सॉस लेता हूँ और ये स्पाइसी जो चटनी है ये मिक्स करके ना, उसके बाद ही मैं वो लगा कर क्या मच्छा। चैलेंज शुरू किया जाए।
पहले भी खाया हुआ है, तो चलो आज देखते हैं कौन जीतता है, कौन जीतता है। देखते हैं। चलो रेडी। ये है जो हारेगा वो नाचेगा, जो हारेगा वो नाचेगा, जो हारेगा वो नाचेगा। बीच बाजार में नीचे जो लाइन पूरा जो है रास्ता में नाचेगा जी, जो हारेगा। dia. Lepas dia dulu. Jitina teman में lunak nggak? उसको जीतने का चक्कर में हम लोग रोड़ा ना चलना। जो है हैवी है, सच में हैवी है, काफी टेस्टी है। अंदर में आप देख सकते हो कितना हैवी है। मुंह दर्द होता है। बाजार में माँ की दुकान में। ये मजाक का भाई है सब चीज़। नहीं, ये कोई मजाक। बाद में बोले ये नहीं खाया। चीज़ दिया यार, नाचना पड़ेगा मतलब बाजार में है। I'm loving it. कोई बात नहीं, नाच लूंगा मैं, लेकिन आराम से खाऊंगा अभी। तो जी एक टाकोस जो है वो 100 रुपीज़ है एंड 4 टाकोस लिए हम लोगों ने 400। बढ़िया है जी, बढ़िया। 400 रुपये में हो गया। आज हम लोगों का खर्चा कितना हुआ? 800 रुपया। मैं बताता हूँ आपको। ओए 810 रुपया। 810 और पार्किंग का अलग से 20। ओह माय गॉड, मतलब 900 रुपया ऑलमोस्ट पकड़ लो, इधर उधर का खर्चा भी है। 900 रुपया खर्चा हो चुका है। चलो कोई नहीं, निकालेंगे बाद में। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब तो जरूर करिएगा। और वैसे ही कमेंट आप बताइए आपको क्या अगला वीडियो देखना है, हम बनाएंगे वीडियो। और शेयर करिए अपने दोस्तों से। अगर आपको वीडियो बढ़िया लगा तो ज़रूर कमेंट करिए, जो भी है। बिल्कुल शेयर करना मत भूलिएगा। तो एवरीवन, जैसा आपने देखा था, मैंने चैलेंज जीता था, वो तो निभाना पड़ेगा। वादा किया था भाई, निभाना तो पड़ेगा। तो एक्साइटेड है? जुबान टूट गई। देखो ऐसा है। हाँ, कैसा है? बताओ कैसा है भाई? क्या कहना है अपना? तो गाना लगाओ तुम। गाना मैं क्या, कौन सा गाना लगा दूँ?